आज हम लेके आए हैं नया गैस रिपेयरिंग। पुराना चूल्हे को कैसे रिपेयर करते हैं, पहले तो जला लेंगे अपना चेक करने के लिए, मगर ये स्टेप आप अपने घर पे मत आजमाना क्योंकि ये सेफ्टी नहीं है। हमेशा आप अपने दुकान पे रिपेयर करवाएं। बस वीडियो देख लें और देखिए कैसे भाई ने सब तोड़ ताड़ के अलग कर दिया है। और ये सब पूरे सामान को रिपेयर करेंगे, नया लगाएंगे। ये हाथ को ही हथौड़ा बना देते हैं। बहुत बढ़िया।